TV11 के उर्दू खबरनामे में आप तमाम का इस्तकबाल है। नाजरीन, MMTS ट्रेन आज लिंगमपल्ली से नामपल्ले जाने वाली MMTS ट्रेन ने आज नेकलेस रोड के करीब ट्रेन चलते दौरान बड़ी बड़ी आवाज़ें आने की वजह से सडनली MMTS ट्रेन रुक गई है, जिसमें सौों की तादाद में लोग ट्रेन में सवार हो रहे थे। खौफ से रेल जैसे रुकती अपनी जान बचाने के लिए भागना शुरू करे, क्योंकि आवाज़ इतनी ज़ोर से आई कि अचानक ट्रेन रुकी। उसके बाद लोगों ने खौफ से भागना शुरू कर दिया है। ये वाक़या शहर हैदराबाद के लिंगमपल्ली से नामपल्ली जाने वाली MMTS ट्रेन में नेकलेस रोड और बेगमपेट रेलवे स्टेशन के दौरान पेश आया है, जिसमें सुबह के वक्त खास करके सरकारी और खानगी मुलाजिम के साथ साथ कॉलेज को जाने वाले तलबा भी सवार थे। बहरहाल रेल में MMTS ट्रेन में ऐसी आवाज़ें आई जिसके बाद लोग खौफ से भागना शुरू कर दिए। ऐसे इत्तला मिल रही है कि टेक्निकली कुछ प्रॉब्लम होने की वजह से रेल में से आवाज़ें आईं और उसके बाद रेल रुक गई है। बहरहाल एक बड़ा हादसा होते होते रुक गया, हम कह सकते हैं। बहरहाल इस मामले में लोगों ने दौड़ते हुए बाहर निकला और दूसरे जगह पर जाकर महफूज खड़ गए हैं। इस हादसे में कोई ऐसा हादसा तो नहीं कह सकते, मगर एक ही अचानक MMTS में से इतनी ज़ोर से आवाज़ आने से लोग खौफ से शायद कुछ हादसा हुआ बोलकर भागना शुरू कर दिए। बहरहाल मुकामी लोगों की मदद से और रेलवे डिपार्टमेंट की मदद से लोगों को वहां से रेलवे स्टेशन तक लाया गया और लोग खौफ से भाग रहे थे। बहरहाल इस बारे में MMTS की टेक्निकल टीम मौके वारदात पर पहुंची और वजह क्या है आवाज़ आने की, उसकी तहकीकात कर रही है। आइए देखते हैं TV11 की ये ख़ास रिपोर्ट। नाजरीन, हमारे इस TV11 चैनल को YouTube में लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करना ना भूलें। तो नाजरीन, ये था आज का हमारा TV11 का उर्दू खबरनामा। उर्दू, तेलुगु, हिंदी, इंग्लिश के साथ साथ पॉलिटिकल पंच और क्राइम न्यूज़ के लिए देखते रहिए TV11 न्यूज़। आ जाओ खामोश अंदर, एक साल है।